अस्सलाम वालेकुम। आज मैं चिकन बना लगी सा चिकन ना सालन तो मैं है जरा ना रेसिपी शेयर करी शुरू आग चीज़ां तक की सा 3 टमाटर की 3 प्याज एक थूम नाल एक बूटा ते आधा हाफ टिक्की बटर नहीं चिकन ने फ्राइज करी छुड़िया हुआ ते एक टेबल स्पून सॉल्ट टेबल स्पून बसार निकली है। मैं बसार जेडे मिक्स रेडीमेड है ना वो यूज़ करनी हाँ सेपरेट ना यूज़ करनी ते हुन बटर में ऐड करी छुड़िया मेल्ट करी छुड़िया हूँ मैं अगर अपनी सब्जियां कटी के ना तो फिर मैं ऐड करसा फिर मैं सही कर दसा हूँ जिस तरह तक सकते हो कि मैं प्याज कट्टी ऐड करी छुड़िया तो नमक भी इसने ऐड करी छुड़िया तो बाकी सब्जियां कट्टी तो रखिया होना तो फिर जो थोड़ा प्याज ब्राउन होया ना फिर मैं बाकी इसने टमाटर एंड गार्लिक पहले गार्लिक ऐड करसा फिर टमाटर ऐड करसा फिर मैं सही दसा कि मैं बाकी किसी करसा प्रोसेस हूँ तो किस सकते हो कि प्याज थोड़ा ब्राउन हो गया कलर चेंज हो गया इस प्याज का हूँ मैं इसने थूम जो मैं चुट्टी रखा ऐड करसा थूम में ऐड कर छोड़सा इसने थूम ऐड करी थोड़ा मिक्स करी इसकी थोड़ा मिक्स करसा तो इसने फिर टमाटर भी ऐड करी उसका टमाटर नून में इसने ऐड करी छोड़ी फिर इसने भी मैं थोड़ी देर लिड इसना देना फिर 5 मिनट तक रखसा इसकी फिर बाद में तकसा के इसने मिर्च मसाले ऐड करिए उसका हम जैसा सोच सकते हो कि प्याज टमाटर वगैरह गली गए तो टमाटर छिलके में उतारी छोड़सा टमाटर छिलके सारे में ले छुड़े तो को फिर मैं इसमें चिली पाउडर हल्दी बसार जो नहीं सन ऐड करिए उससे इसके 5-10 मिनट तक चंगा फुल गैस पर तड़के भुनी के दसाऊँ मर्चा मुझे थोड़ी घट लगियां मैं थोड़ी और ऐड करी अद्धी 1 स्पून बाकी अगर बाद बंदा चेक करी सकना ना अगर मर्चा और नमक वगैरह घट होया तो ऐड करी सकते ना हूँ मैं इसकी फुल गैस पर जरा भुनी के साथ चंगा माशाल्लाह जी तकी सकते हो तड़के पर तेल ऊपर चढ़िया है तड़का अच्छी तरह भुजी गया मैं 5 मिनट चंगा फुल गैस करी ना तड़का भुनी के लाया फिर मैं हूँ इसने अपना चिकन ऐड करी दसा फिर मैं सही दसनी है कि लाइक चिकन की ऐड करसा ना फिर थोड़ा उसकी स्लो गैस पर रखसा माशाल्लाह जी हूँ हमारा चिकन ना तड़का तकरीबन भुजा हुआ बस इधर मैं हूँ चिकन इधर रखे हुआ बेबी चिकन सी एक आलू कट्टी रखा हुआ उस पास धनिया कट्टी रखा हुआ मैं इसकी थोड़ा जहा फुल स्पीड रखी ना भुनी तो फिर चिकन ऐड करिए मैं चिकन हूँ ऐड करी छुड़ाया तो किस तरह तड़का अच्छी तरह भुजी गया मैं चिकन की थोड़ा लासा चलासा फिर इसकी कोई 5 मिनट पर स्लो गैस पर रखता ना फिर बाकी बाद में फिर इसमें ऐड करता पोटैटोज का धनिया ऐड करता फिर
मैं सर के देखता हूँ फिर 5 मिनट वास्ते इसकी मैं स्लो गैस पर रखी छोड़िया हूँ मैं है जिस नहीं मारा चिकन बनना लगा हुआ थोड़ा गली जाए मैं चाहनी सा कि दसी छा अपना गार्डन थोड़े जिमें जो फुल लाए हुए अपने फ्लावर लाए हुए ये बड़े हमारे फ्लावर काफ़ी माशाल्लाह खूबसूरत हुई है इसको बड़े भी होने जाने ये मैं लिडल भी चुआंदा सी है काफ़ी खूबसूरत है ये छोटा सी बिल्कुल बड़ा हुई है माशाल्लाह ये बाकी ने मैं इसदा चुआंदे 5 पाउंड लगे सन 3 मिक्स करके लाए बड़ी नाइस लगे माशाल्लाह चिकन की चेक करी कि ना हो गली गया है कि नहीं चेक करनी हो फिर देख कलर काफ़ी चेंज हो गया है इसमें हूँ मैं इसकी पहले मैं इसकी थोड़ी स्लो गैस पर गया मैं इसकी फुल गैस कर सा तो गैस में ऊपर करी कि लाया मैं इसने इसकी फुल गैस पर रखी था फुल सा इसने भी आलू भी ऐड करी कि सा पोटैटोज भी ऐड सा सब की सकती हूँ मैं आलू भी ऐड करी धनिया भी ऐड करी यार ग्रीन चिली ऐड करी फिर मैं दसना ही भूल गई बस की फुल रखी तो बस फुल सा हो फिर थोड़ा एंड पर मैं थोड़ा पानी ऐड कर फिर मैं दसा पानी ऐड कर सकता है गरम मसाला चिकन की तकरीबन 5-6 मिनट हो गए फुल गैस पर 5-6 मिनट हो गए भुनिया इसकी मैं बस तकरीबन उनको जावा हूँ बस इसने भी मैं मसाला भी रखा हुआ वो भी ऐड करता ऐसा नहीं हम थोड़ा और ऐड करता एंड पर मसाला ऐड करिए मसाला ऐड करें मसाला ऐड करिए मसाला माशाल्लाह जी उनको जी गया बस पानी ऐड करने लगी जितना कि मुझे इसमें सालन चाहिए ना उसी में उतना पानी इसने मुझे ऐड करी छोड़िया मैं मैं इसने पानी ऐड करी छोड़िया जितना कि मैं इसमें सालन चाहिए ना उसी धनिया भी थोड़ा जहा अपरों में ऐड करी ओड़िया धनिया तुसा भी इस तरीके बनाया हो जिस तरह कि मैं बनाया तुसा कि जितना चाहिए ना उसी उतना पानी ऐड करिया हो माशाल्लाह जी सालन बनी तैयार हो गया है तो कह सकते हो काफ़ी नाइस कलर आया है इसका टेस्ट भी मैं कितना है बड़ा नाइस है हूँ मैं सालन की दसनी भी डिश आउट करी थे ऐ जी तो कह सकते हो सालन बनी तो तैयार हो गया मैं उन्हें प्लेट में बैठा मैं दसी छोड़ा के किस तरह लगी रही है सालन दिसने बड़ा खूबसूरत है इस उम्मीद है तुसा कि जी हमारी रेसिपी पसंद आई उसी अगर पसंद आई तो लाइक तो शेयर करी छोड़ियो जज़ाकल्लाह।